लोगों के मजेदार कारनामे देख के आप भी अपनी हंसी नहीं रोक पाएंगे। नंबर 1। अरे इस सेल्फी ने तो सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए भाई। क्या बात है? इतनी खुशी मुझे आज तक। नंबर 2। शादियों में सेम ड्रेस देखकर ऐसे कौन करता है अब। नंबर 3। थोड़ी देर के लिए तो लगा शेर को बीच में बिठा के ले जा रहे हैं। अरे मुझे चक्कर आने लग गया अब। आपके सामने एक बड़ा सा रेड बटन है, दबा दिया।